अस्सलामुअलैकुम। राइजिंग टाइम में एक और नई वीडियो लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज की वीडियो में मैं आप सबके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूँ, जिसके अंदर आप अगर आपका सांस बहुत ज़्यादा फूलता है या फिर आपको सांस की तकलीफ़ है, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है या फिर ऐसा होता है कि आपकी चर्बी जिस्म की बहुत ज़्यादा है जिससे आपका सांस थोड़ा सा चलते हैं और सांस फूल जाता है। ये मर्ज़ जो है आजकल बच्चियों में भी पाया जा रहा है, बच्चों में भी पाया जा रहा है, बड़ों में भी बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है। तो सांस फूलने की बीमारी का आज हल मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, वो भी लहसुन से। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आएगी और इसके साथ ही अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो राइजिंग टाइम को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। इसके साथ ही फेसबुक पेज ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, उसमें आप पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं। साथ ही आपको रोज़ाना बहुत अच्छी इन्फॉर्मेटिव टिप्स और ट्रिक्स वहाँ पर अपलोड होती हैं, आपको ज़रूर मिलेंगी। तो अगर आपका सांस फूलता है और आपकी उम्र तकरीबन 30 प्लस है तो आपने रोज़ाना लहसुन का इस्तेमाल इस तरह से करना है कि आपने लहसुन को छील लेना है। ये जो है देसी लहसुन नहीं है क्योंकि ये आम लहसुन मिलने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में तकरीबन सांस की प्रॉब्लम किसी को नहीं, जिसकी वजह से हमारे घर देसी लहसुन बहुत कम आता है। आपने देसी लहसुन ले लेना है। देसी लहसुन की पहचान ये है कि जिस तरह ये हमारा आम लहसुन जो होता है, आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन नज़र आ रही है, बड़ा होता है, इसका आधा कर लें, छोटा होता है वो। तो वो लहसुन आपने ले लेना है और लहसुन लेकर आपने रोज़ाना अगर आप सुबह नाश्ता करते हैं और नाश्ते में आप पराठा या रोटी का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें रख के आपने ये लहसुन आपने रखना है और सालन से लगा के चबा के खाना है। रोटी के पहले निवाले में ये अमल करना है, उसके बाद रोटी जिस तरह आप खाते हैं खाएं। और इसी तरह से आपने दोपहर में और शाम में भी करना है। अगर आप नाश्ते में नहीं करना चाह रहे तो आप दोपहर में और शाम में ये अमल करें। पहले निवाले में लहसुन रखकर चबा के खाना है। इंशाल्लाह ताला आपका जो ये सांस का मसला गारंटी के साथ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये आजमूदा है, ये बहुत ही अच्छा है। जिन्होंने किया उन्होंने बताया और उन्होंने उसके फ़ायदा हुआ। इसकी अफादियत लहसुन की बहुत ज़्यादा है। अगर इसकी मैं अफादियत बयान करने लगूँ तो एक वीडियो भी कम पड़ जाएगी। इसी वजह से आज सिर्फ मैं आपको सांस फूलने के बारे में बताऊंगी। वैसे तो मेरी वीडियोस आती रहती हैं। अगर मैं एक टॉपिक ले लूँ टमाटर का, तो टमाटर के ऊपर मेरे बहुत सारे फ़ायदे और नुस्खे एक साथ लेकर आती हूँ मैं। लेकिन आज मैं सांस फूलने की बीमारी का छोटा सा टिप लेकर आई हूँ कि आप इसे रोटी के निवाले में रख के खाएँ। इंशाल्लाह ताला आपका जो है सांस फूलने का मर्ज़ ठीक हो जाएगा। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, दिल की बीमारियों के लिए बेस्ट है। आप खाएं, इंशाल्लाह तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। खाली पेट नहीं खाना आपने, एक निवाला शुरू के निवाले में खाएं, उसके बाद आप अपनी रोटी मुकम्मल करें, इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि आपके प्यारों को अगर ये बीमारी है तो ठीक हो जाए। इसके साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।